सुनीति की मम्मी चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ शेजवान नूडल्स। उसके लिए हम लेंगे, ये देखिए मैंने नूडल्स लिया है लोकल। ब्रांडेड इसलिए नहीं लिया है क्योंकि जब हम बनाते हैं तो काफ़ी मोटी हो जाती है। ये बनाने के बाद काफ़ी खिली खिली और टेस्टी लगती है। ये लिया है शेजवान सॉस, नमक, और ये सब्जियां हैं शिमला मिर्च, ऐसे देखिए मैंने काटी है, गाजर ऐसे काट लेना है, और प्याज। नूडल्स उबालने के लिए मैंने पानी रखा है, गरम हो रहा है। 1 लीटर लिया है पानी मैंने। अब इसमें मैं थोड़ा नमक डालूंगी, देखिए आधा चम्मच। ये आधा चम्मच में ऑयल डाल रही हूँ इसमें। अभी हमारा पानी उबल गया, इसमें हम अब नूडल्स डालेंगे ऐसे, ये देखिए। अब ये देखिए, इसको हम छन्नी में छान देंगे। अब इसको ठंडे पानी से अच्छे से ऐसे धो लेंगे नूडल्स को ठंडे पानी से। अब ये देखिए हमारे नूडल्स धो गए हैं ऐसे। अब इसको प्लेट में कुछ देर के लिए फैला देंगे सूखने के लिए। इसमें हम थोड़ा ऑयल डालेंगे और इसको अच्छे से ऐसे सूखेगा। इसको हम ऐसे अच्छे से फैला देंगे और ये सूखेगा पानी इसका। हमारी नूडल्स जब तक ठंडी हो रही है हम सब्जियां भून लेते हैं। मैंने कढ़ाई रख दी गैस पे। अब ऑयल डालेंगे, इसमें हम प्याज डालेंगे, इसमें हम गाजर डालते हैं और शिमला मिर्च। चाउमीन बनाने के लिए मैंने लोहे की कढ़ाई इस्तेमाल की है, अच्छे से इसमें बन जाती है। अब इसमें हम शेजवान सॉस डालेंगे, तीन चम्मच डालेंगे, देखिए। इसमें हल्का सा थोड़ा सा नमक डालेंगे, कम ही डालेंगे क्योंकि शेजवान सॉस में नमक ऑलरेडी होता है। ये हमारे हो गया है, सब्जियां भून गई। अब इसमें हम नूडल्स डालेंगे। ये देखिए हमारा नूडल्स ठंडा हो गया है, खिले खिले से है ना, दिख रहे हैं। इसको हम डाल रहे हैं। तो अच्छे से ऐसे सब्जियां मिला लेनी है, देखिए बन जाएगी। ऐसे सब्जियां मिला लेनी है हमें। अब इसको हम निकाल लेंगे। हमारी चाउमीन तैयार है।
सर्व करने के लिए गर्मा गर्म। ये देखिए, अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल